खर्राटे नींद खराब करने का कारगर हथियार। आदमी खुद चैन से सोता है लेकिन पास वालों का सोना मुश्किल। लोगों के तलाक तक हो जाते हैं। क्यों लेते हैं लोग खर्राटे? क्या ये कोई बीमारी है या कुछ और? नमस्कार, मैं मीनाक्षी सिंह। हेल्दी वाइब्स में आज बात करेंगे खर्राटों यानी स्नोरिंग की और जानेंगे इनसे छुटकारा कैसे पाया जाए। क्या आप खर्राटे लेते हैं? शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। ऐसा करने वाले आप अकेले नहीं, ये कॉमन फिनोमिना है। दुनिया भर के 45% एडल्ट्स खर्राटे लेते हैं। इनमें 25% तो डेली। मेरी नहीं, ये WHO की रिपोर्ट है। जेंडर के हिसाब से फीमेल कम, मेल ज्यादा। मजे की बात ये, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है खर्राटे भी बढ़ जाते हैं। खर्राटे यानी सोते समय सांस लेने की आवाज जो आती है सांस की नली यानी विंड पाइप में कंजेशन से। जितनी ज्यादा कंजेशन उतनी ज्यादा आवाज। आमतौर पर नोज कंजेशन, गले में सूजन, टॉन्सिल्स, डैमेज टिश्यू, बड़ी जीभ, गर्दन पर एक्स्ट्रा चर्बी या स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम से सांस खुलकर नहीं आती, जिससे सोते समय तरह तरह की आवाजें निकलती हैं। कुछ लोगों को स्नोरिंग होती है स्लीप एपनिया के कारण। ये बाई बर्थ होता है। इनके अलावा गलत पोजीशन में सोना, शराब, स्लीपिंग पिल्स, सेडेटिव्स, एलर्जी और सर्दी के कारण कुछ लोग खर्राटे लेते हैं। कारण चाहे कुछ भी हो, आखिर में तो खर्राटे नींद ही खराब करते हैं। ऐसे में सवाल उठता है, इनसे छुटकारा कैसे मिले? तो खर्राटों से मुक्ति के लिए पहले बात सेल्फ केयर की। सबसे पहले सोते समय 4 इंच मोटा तकिया रखकर सोने की आदत डालें। हमेशा करवट लेकर सोएं, हो सके तो बाईं। इससे कंजेशन घटेगा और स्नोरिंग कम होगी। केयर नंबर 2, स्नोरिंग के लिए जिम्मेदार होते हैं विंड पाइप के डैमेज टिश्यू। इनकी रिपेयरिंग के लिए डेली 7 से 9 घंटे की नींद लें। जैसे जैसे टिश्यू रिपेयर होंगे स्नोरिंग कम हो जाएगी। नंबर 3, कई बार थ्रोट और विंड पाइप में स्वेलिंग वजह होती है खर्राटों की। इसे दूर करने के लिए डेली 1 स्पून शहद लें। शहद की एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज स्वेलिंग घटाकर स्नोरिंग कम करने में हेल्प करती है। नंबर 4, सूजन घटाकर टिश्यू रिपेयर करने में जिंजर गार्लिक किसी से कम नहीं। स्नोरिंग कम करने के लिए खाने में इनकी मात्रा बढ़ाएं। गर्दन से फैट कम करने के लिए रेड मीट को फिश से रिप्लेस करें। फिश में मौजूद ओमेगा 3 फैटी एसिड गर्दन की एक्स्ट्रा चर्बी घटाने में हेल्प करता है। केयर नंबर 5, सोने से 2 घंटे पहले डिनर की आदत डालें। डिनर में हल्का खाना खाएं। सोने से पहले नाक और गला अच्छी तरह साफ करें, जिससे कंजेशन घटे और खर्राटों की आवाज कम हो। नंबर 6, डाइट में दूध, दही, पनीर जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स कम करें। इनसे म्यूकस बनता है। नॉर्मल दूध की बजाय हल्दी वाला दूध पिएं। ये विंड पाइप की सूजन घटाकर एयर फ्लो इंप्रूव करता है। एयर फ्लो इंप्रूव होना मतलब कम खर्राटे। नंबर 7, थ्रोट कंजेशन घटाने के लिए चाय की जगह मिंट या ग्रीन टी पिएं। कंजेशन होता है म्यूकस की वजह से। शरीर से म्यूकस निकालने के लिए डेली कम से कम 3 लीटर पानी पिएं। स्मोकिंग, शराब और सेडेटिव्स को ना कहें। इनसे थ्रोट टिश्यू डैमेज होते हैं, जो रीजन बनते हैं स्नोरिंग का। आखिर में खर्राटे कम करने का सबसे कारगर तरीका है नेजल स्ट्रिप। इससे विंड पाइप में एयर फ्लो इंप्रूव होगा, मतलब खर्राटों की छुट्टी। ये तो बात हुई सेल्फ केयर की। अगर इनसे स्नोरिंग कम ना हो तो इसे सीरियसली लें। हो सकता है खर्राटों का कारण मुंह का स्ट्रक्चरल डिफेक्ट या स्लीप अपेनिया जैसी बीमारी हो। आज स्नोरिंग से निजात दिलाने के लिए पैलेटल इम्प्लांट, सेप्टोप्लास्टी, सोमनोप्लास्टी और यूपीपीपी जैसी कई तरीके अवेलेबल हैं। ऐसे में डॉक्टर से कंसल्ट करें। खर्राटे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं जो ठीक ना हो। इनसे निजात पाने के लिए बस इनकी वजह पता होनी चाहिए। वैसे तो ये जानलेवा नहीं होते, लेकिन इन्हें हल्के में ना लें। समय से इलाज ना कराने पर रिलेशनशिप कॉन्फ्लिक्ट, लैक ऑफ कंसंट्रेशन और हाई बीपी जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
अगर खर्राटों के साथ सांस फूलना, रात में बार बार यूरिनेशन, दिन में ज्यादा नींद, गले में खराश, मुंह सूखना और सिर दर्द जैसे सिम्टम्स फील हो तो बिना देर किए डॉक्टर से कंसल्ट करें। उम्मीद है आज की जानकारी खर्राटों यानी स्नोरिंग से छुटकारा दिलाने में मदद करेगी। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। इसी कामना के साथ कि सब स्वस्थ रहें। अगले प्रोग्राम में मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद। नमस्कार।